Hi friends, I hope you all are fine. In this module, let us try to get acquainted with the harmfulness of the microorganisms. No doubt in previous module, as you all are thorough with the topic, that the types of microorganisms, the bacteria, protozoans, fungi, virus, algae, these microorganisms in detail with their examples we had seen. After that, we had seen the basic usefulness of the microorganisms. No doubt, meanwhile, you might have prepared the food containing microorganism. Dahi to khaya rahega, idli to khai rahegi, bread to khaya rahega. Khate time pe kya yaad aaya aapko? Saccharomyces cerevisiae, yeast yaad aaya rahega. Dahi khaya rahega, lactobacillus yaad aaya rahega. Aaya ki nahi aaya? So, same here. Let us study the harmfulness of the microorganism today. These microorganisms, they are harmful to us in various aspects. Right from body to clothing to leather, they can degrade, they can decompose the matter. As far as this harmfulness is concerned, the major aspect, rather the major threat by microorganism is causing disease. Now, let us try to deal with this term called disease. Here, dis and ease, two words. Dis refers when you are not, yeah, without. See the word, I have told you number of times, biology 99% word has got the meaning. And jo 1% word ko meaning nahi hai, samajhna wo. Yes, kya? साइंटिस्ट का नाम है. सो डिजीज विदाउट ईज, हम बोलते हैं ना ईज, इजी वे में, इन अ नॉर्मल वे, व्हेन आवर बॉडी इट नॉट एट ईज, दिस इज सिंपल टू अंडरस्टैंड. माइक्रो ऑर्गेनिज्म कॉजेस डिजीजेस इन एनिमल्स, अलोंग विद द एनिमल्स दे कॉज डिजीज इन प्लांट्स. वी आर गोइंग टू सी देम सेपरेटली. एनिमल्स में बाकी का तो लेना देना नहीं है. विल टॉक अबाउट अवर सेल्फ, ह्यूमंस वी आर सेल्फिश. सो दिस डिजीज विच डू टेक्स प्लेस, ये डिजीज विच आर बीइंग कॉज्ड बाय माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन ह्यूमन बींग्स, नो डाउट वी हैव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विथ देयर पॉजिटिव एक्टिविटी एंड निगेटिव एक्टिविटी. निगेटिव एक्टिविटी हियर रेफर्स टू कॉजिंग द डिजीज. Positive activity here refers to usefulness, use in various aspects. You might have been now ready with the list of minimum 15 uses of the microorganisms. And ye 15 uses aa gaya, samajhne ka apna wo questions final ka ho gaya, samajh mein aaya. To jab hum baat karenge yahan pe ki when this microorganism with their usefulness as well as a harmfulness. So when we consider this microorganism with negativeness or rather causing a disease, we call those disease causing microorganism as pathogens. Now let us break the word pathogens. Har ek word ko meaning ko last tak samajhna hai. Ek bar pakka aaya, wapas se wo padhne ki zarurat nahi. Abhi ye chapter aap abhi padh liya, bas saal bhar isko baaju mein rakh dena hai, ye guarantee. To patho refers to disease, disease causing ability. हम word use करते हैं microbiology में pathophysiology. एक microorganism का disease कौन से way में वो cause करता है. आजकल आप बहुत सारे videos देखते रहेंगे जहां पे coronavirus कैसे कैसे फैलता है. That is pathophysiology. Gen stands for agent. So we have pathogens. Disease causing agents are known as pathogens. So you are ready with the definition of a disease, you are ready with the definition of pathogens. So what are pathogens? Disease causing agents. Now the question comes, from where these pathogens they enter into our body, inka entry kahan se hota hai? Pathogen can enter in our body through air, through water and through food. Most of the diseases are associated with the digestive system. इसलिए
अच्छा खाओ, अच्छा पियो, अच्छे रहेंगे, ये पक्का है. सो मोस्ट ऑफ द डिजीजेस दैट आर विद अस आर ट्रांसपोर्टेड वाया दिस एयर, वॉटर एंड फूड. आप अभी जनरल एग्जाम्पल देखा जाएंगे तो आप पानी पूरी खाने जाते हैं तो वो प्लेट, वो कपड़ा जो पानी पूरी वाला भैया यूज करता है, पूरा हाथ डाल के वो पानी हिलाता है. यू आर अवेयर विद दैट, गेटिंग इट आर नॉट. सो देर इज एवरी चांस ऑफ गेटिंग ट्रांसफर. क्या डिजीज, वॉटर विच कम्स टू अस, इज इट सेफ, क्वेश्चन मार्क है सर. बट हियर द फूड विच वी कंज्यूम, वड़ा पाव खाते हैं, पाव कहां से आता है पता नहीं, कहां का रखा है पता नहीं, वड़ा कितनी देर खुला है पता नहीं, बराबर एक नहीं है. तो दैट फूड इज बीइंग रादर अ डिजीज कॉजिंग एक एंटिटी हो सकता है. सो इन शॉर्ट वी हैव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स टू बी हार्मफुल, डिजीज कॉजिंग या रादर दिस हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज नोन एज पैथोजन बिकॉज इट कैन कॉज अ डिजीज विद अस. The this one is a mode of infection. Modi याद रखो, mode of infection, MOD, mode of I infection. तो ये जो mode of infection है, before that let us try to classify diseases. ये सारे disease जो है microorganism के, that we'll try to classify. Not microorganism, all the types of diseases. So we have classification of disease में. Firstly, we'll broadly categorize them into two major structures. First is infectious disease. दूसरा जो है is obviously एक infectious है तो एक कौन सा रहेगा, non infectious. एक veg तो दूसरा क्या रहता है, non veg. Similarly. Non infectious. Alright. Now infectious disease में, अभी non infectious disease में क्या आएगा कि कुछ genetic means the disease which cannot be transferred from one organism to another organism, rather from an infected person to healthy person. ये हेल्दी पर्सन है, ये इन्फेक्टेड पर्सन है, और ये वे में अगर डिजीज नहीं गया इट इज अ नॉन इन्फेक्शियस डिजीज. इन्फेक्शियस डिजीज में क्या होगा, द डिजीज विच कैन बी ट्रांसमिटेड, वी आर गोइंग टू यूज द वर्ड नाउ ट्रांसमिटेड. इन्फेक्शियस डिजीज में दिस डायग्राम्स आर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, इसको डिजीज हुआ है, इससे इफ डिजीज गेट ट्रांसमिटेड इन टू हेल्दी पर्सन तो ये हेल्दी पर्सन है, इसमें ट्रांसमिट हो गया, नाउ इट इज गोइंग टू बिकम अनहेल्दी, ये भी डिजीज वाला हो जाएगा. हिटिंग इट ऑर नॉट. सो हियर इन्फेक्शियस डिजीज इज द टाइप ऑफ डिजीज इन विच द पैथोजन गेट्स ट्रांसमिटेड फ्रॉम, पैथोजन इज डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म गेट ट्रांसमिटेड फ्रॉम इन्फेक्टेड पर्सन टू हेल्दी पर्सन. नाउ डिपेंडिंग अपॉन द मोड ऑफ इन्फेक्शन द डिजीजेस आर communicable and non-communicable. We are here going to focus on communicable disease, where we say rather this communicable non-communicable is the first category. So here we have disease, first is communicable means which can be communicated from one person to another person. Another one is non-communicable. Then we'll go for infectious and non-infectious kind of a disease. Infectious disease mein disease which get transmitted from one person to another person. Non and ye jo hai ye infectious disease mein here we need or rather in a contact with the person. तब यहां पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि infectious disease and दूसरा क्या रहेगा, non infectious disease.
इन्फेक्शियस डिजीज में माइक्रो ऑर्गेनिज्म विल कम, इट विल कम्युनिकेट दैट डिजीज विद द अदर, गेटिंग इट और नॉट? यहां पे कैसा है, वी कैन से कम्युनिकेबल, गेटिंग इट और नॉट? नाउ हियर इन्फेक्शियस डिजीज में अगर डिजीज वन पर्सन टू अनदर पर्सन होता है थ्रू इधर वॉटर, एयर और फूड, तो इन्फेक्शियस हो गया. नॉन इन्फेक्शियस में थ्रू वॉटर नहीं होगा, बट इट विल नीड सम वेक्टर टू कम्युनिकेट, उसको टमटम चाहिए, टमटम इन द सेंस जिसपे ये डिजीज बैठेगा और फिर जाएगा. सो हियर दे नीड सम वेक्टर, एंड क्लासिकल वेक्टर इज कॉमन हाउस फ्लाई. क्लासिकल वेक्टर कौन सा है? कॉमन हाउस फ्लाई है, जो क्या कर रहा है कि अपने को पता है एक मक्खी, एक वड़ा, एक पाव, एक कोई मिठाई, एक कोई फ्रूट, उस पे बैठने से पहले कहां कहां बैठ के आती है, आप बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते. सेम हियर, ये कॉमन हाउस फ्लाई है, वो एक जगह से दूसरा जगह आके बैठेगा, उसका जहां पे वेर इट सिट्स अगर वो फूड इज कंटेमिनेटेड, वो वाटर इज कंटेमिनेटेड, वो पार्टिकल इज कंटेमिनेटेड, कंटेमिनेटेड पार्टिकल दूसरा जगह पे जाएगा एंड दैट कैन बी ट्रांसमिटेड. तो यहां पे वी नीड अ वेक्टर. तो इन्फेक्शियस डिजीज में वन पर्सन टू अनदर पर्सन, यहां पे और एक है कि अगर एक पर्सन से दूसरा पर्सन डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गया तो भी डिजीज ट्रांसमिट होता है, जैसा वी आर जस्ट नाउ डिस्कसिंग विद रिस्पेक्ट टू COVID-19. तो ये सारे हमारे पास में डिजीज के क्लासिफिकेशन या कम्युनिटीज है. तो इन शॉर्ट व्हाट वी कैन सी हियर, we have a disease which can be communicated from one person to another person and a disease which cannot be communicated from one person to another person. So we have a communicable and a non-communicable. Non-communicable diseases generally are vitamin deficiency diseases. They are disease like hypertension, disease like diabetes. ऐसा नहीं ना एक पर्सन को हाइपर डायबिटीज है, उसने दूसरे को उसका पानी दूसरे ने पिया उसको भी डायबिटीज हो गया, ऐसा देखा है आप लोगों ने कभी? नहीं. गेटिंग इट और नॉट? से सम एक्सीडेंटल केसेस में हाथ पैर फ्रैक्चर हो गया, अभी जिसका पैर फ्रैक्चर हुआ है उसको मिलने को दूसरा आदमी गया, उसको देखते ही इसका पैर फ्रैक्चर हुआ, ऐसा कभी हुआ है? नहीं हुआ. मीन्स ये डिजीज या डिसऑर्डर्स एक को जब होते हैं डिसेबिलिटीज, वो दूसरा पर्सन में ट्रांसमिट होंगे नहीं. तो वो हो गया कौन सा टर्म हो गया वो, तो नॉन कम्युनिकेबल. भी कम्युनिकेबल में हम लोग डिस्कस करेंगे व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द इन्फेक्शियस डिजीजेस, एंड ये इन्फेक्शियस डिजीजेस में लेट अस कैटेगराइज देम ऑन द बेसिस ऑफ द ट्रांसफर. सो सपोज फर्स्ट कैटेगरी विल ट्राई टू डिस्कस हियर इज अबाउट what type of a human disease it is there. So let us have a, in the form of a chart. So we say we have human disease. This human disease mein pehla hum category dekhenge, types of diseases dekho human diseases mein. We have tuberculosis. Tuberculosis is the disease causing agent. Alright, now here tuberculosis is caused by which type of microorganisms? So I say tuberculosis is caused by bacteria. Now name which, rather ye bacteria ka naam jo hai, it is mycobacterium. Mycobacterium tuberculi. Alright, so ye bacteria ka naam hai jo tuberculosis cause karta hai. अभी ये जो ट्यूबरक्यूलोसिस कॉज करेगा, इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन या मोड ऑफ इंफेक्शन क्या है? तो वी से इट इज एयर. जो पर्सन को टीबी हुआ है वो खांसते रहता है, और खांसते खांसते अगर या स्नीजिंग करेगा, व्हेन इट विल ईदर कफ और स्नीज, सम ऑफ द ड्रॉपलेट्स कम्स फ्रॉम हिज माउथ एंड मे बी जो नियर बाय पर्सन है वो इन्फेक्ट हो सकता है. इसलिए बहुत कोई खांसी खर रहा है तो उसके मुंह के सामने मुंह नहीं लेके जाने का, थोड़ा सा दूर रहने का. एंड नाउ डेज यू नो द मेजर ट्रांसमिशन से क्या हो रहा है. अभी ट्यूबरक्यूलोसिस से आपको दूर जाना है तो सबसे पहले क्या करेंगे आप लोग? सी अभी ये जो पहला कैटेगरी हम डिसाइड करेंगे उसके लिए हाउ टू प्रिवेंट सच ए डिजीज,
ये डिजीज का प्रिवेंशन कैसे करेंगे? सबसे पहला इज आइसोलेशन ऑफ द पेशेंट। पेशेंट को क्या करो? आइसोलेट करो। अभी आजकल आपके लैंग्वेज में क्या कर रहे हैं, उसको क्वारंटाइन कर रहे हैं। सो वी से आइसोलेशन ऑफ द पेशेंट, ये पहला डिजीज हुआ ट्यूबरक्यूलोसिस। ऐसा ही हमारे पास में वी गॉट अनदर डिजीज नोन एज मीजल्स। मीजल्स इज टाइप ऑफ वायरल डिजीज, नाम ही उसका मीजल वायरस है। सो वी से वायरल डिजीज है, ट्रांसमिटेड वाया एयर। प्रिवेंशन के लिए वही है, अगर एयर ट्रांसमिशन है, जैसे भी है कोरोना COVID-19, क्या होता है वो एयर ट्रांसमिशन से, तो वी आर आइसोलेटिंग आवर सेल्फ। क्या कर रहे हैं हम लोग, खुद को आइसोलेट कर रहे। सो हियर वी हैव अ मीजल। तो ये कुछ डिजीजेस ऐसे जिसका प्रिवेंशन का एक ही मेथडोलॉजी है, एज इट इज एयरबॉर्न है। देन वी हैव चिकन पॉक्स। नाउ दिस चिकन पॉक्स वायरस जो है, इट इज अ वायरल डिजीज, नाम ही उसका चिकन पॉक्स है। ये भी एयर से ट्रांसमिट होगा, सम टाइम वाटर, बट मेजोरिटी टाइम इट इज एयर ट्रांसमिशन। नेक्स्ट डिजीज विल सी इज पोलियो। इसका नाम एक्चुअली पोलियो वायरस आप बोलते हैं, बट वायरल डिजीज है। द डिजीज कॉजिंग माइक्रो वायरस का नाम जो है पोलियोमेलाइटिस। ऑलराइट, तो पोलियोमेलाइटिस एयरबॉर्न है या वॉटरबॉर्न है, ये सबके लिए क्या है, आइसोलेशन है। देन कीप द बिलोंगिंग्स ऑफ द पेशेंट अवे। मीन्स ये पेशेंट के जो बिलोंगिंग्स है, जो ये कैरी कर रहा है, कपड़े रहेगा, कुछ बर्तन वर्तन रहेंगे, इस सबको क्या करो, बाजू में रखो। एंड आउटमोस्ट, सबसे लास्ट, ये डिजीजेस ना हो इसलिए वैक्सीनेशन इज अनदर एस्पेक्ट। वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट द वैक्सीन्स अगेंस्ट मेनी डिजीजेस। वी हैव वैक्सीन्स, पोलियो के अगेंस्ट वैक्सीन है, स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट वैक्सीन है, देन वी हैव H1N1 स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू क्या है, वायरल डिजीज है, उसके अगेंस्ट भी वी डू हैव अ वैक्सीन। सो हियर वी से दीज आर दी फर्स्ट कैटेगरी ऑफ डिजीज जो जनरली एयरबॉर्न है। तो आई होप ये दिस माइट हैव अंडरस्टूड। जस्ट फॉर यू सेक ऑफ रिमेम्बरेंस, पॉज फॉर अ वाइल, नोट डाउन, इसे नोट डाउन कीजिए। देन दूसरा कैटेगरी विल ट्राई टू सी हियर, जहां पे मैक्सिमम डिजीजेस आर वॉटर बॉर्न, मीन्स यहां पे मोड ऑफ इन्फेक्शन जो है इट विल बी वॉटर और फूड बॉर्न रहेगा। ऑलराइट, तो हियर बैक्टीरियल कैटेगरी। सो फर्स्ट वन, पहले हमने एक कैटेगरी देखा, नाउ सेकंड कैटेगरी जो है इट इज कॉलरा एंड दूसरा इज टाइफाइड। दूसरा कौन सा है, टाइफाइड। कॉलरा इज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया जिसका नाम है कॉलरा बैक्टीरिया। देन टाइफाइड विल बी अ बैक्टीरियल डिजीज कॉज्ड बाय सल्मोनेला टाइफी इज नेम ऑफ द बैक्टीरिया। कुछ बैक्टीरिया के नाम आपको याद होने चाहिए, सो बाकी लोगों को नहीं मालूम तो आपको मालूम हो गए, दो चार लोगों में आपकी छाप हो सकती है। वैसा मोड ऑफ इन्फेक्शन दोनों का भी क्या है, वॉटर बॉर्न है। इफ इट इज अ वॉटर बॉर्न देन व्हाट विल डू, कौन सा पानी पियेंगे, अच्छा गंदा कैसे पियेंगे। सो सबसे पहला यू विल हैव बॉइलिंग वॉटर। बॉइलिंग वॉटर मतलब इट डजेंट मीन कि उबलता हुआ पानी पियो, इतने तो पागल नहीं हम लोग। पानी उबालने का, उसे ठंडा करने का, एंड ठंडा करने के बाद में पीना, दैट वी से बॉइलिंग वाटर है। दूसरा, बैक्टीरियल डिजीज को प्रिवेंट करना है तो पर्सनल हाइजीन अच्छा हो, पर्सनल हाइजीन 20 सेकंड देना है और अच्छी तरह से आपने क्या करना है, हाथ धोना है, वो भी साबुन लगा के, यूज सोप। देन विल हैव जो गुड सैनिटरी हैबिट्स रखेगा, मतलब जैसे मैंने अभी आपको बोला गुड सैनिटरी हैबिट्स,
अभी आपको ये बोलने की जरूरत नहीं है, बराबर ही नहीं है, कभी भी हाथ नहीं धोने के, वॉशरूम से जाने के आप बाद में कभी हाथ नहीं धोएंगे, खाना खाने से पहले कभी हाथ नहीं धोने का, ये करना चाहिए ना आप लोगों ने, नहीं उल्टा करना चाहिए। सो दे आर दी गुड सैनिटरी हैबिट्स। तीसरा रादर हमने बॉइलिंग वाटर को कंज्यूम करो बोला, पर्सनल हाइजीन अच्छा रखो, सैनिटरी हैबिट्स एंड गुड फूड। गुड इन द सेंस वी यूज द हाइजेनिक फूड, द फूड विच वी ईट शुड बी हाइजेनिक। ऑलराइट, एंड बाद में इसके लिए टाइफाइड के अगेंस्ट वी हैव अ वैक्सीन, सो यू कैन यूज वैक्सीन फॉर दिस। ये दूसरा कैटेगरी हो गया। तीसरा कैटेगरी हम देखते हैं जिसमें विल हैव अ वॉटर बॉर्न एक डिजीज नोन एज हिपेटाइटिस। एक्चुअली हिपेटाइटिस जो है एक हिपेटाइटिस वॉटर बॉर्न भी है एंड एक और टाइप हिपेटाइटिस का जो ब्लड बॉर्न भी है, दोनों अलग अलग है। हिपेटाइटिस ए इज कॉज्ड बाय वॉटर एंड बी इज कॉज्ड बाय ब्लड। तो इसका जो वायरस है नाम भी है HVB, हिपेटाइटिस वायरस बी, गेटिंग इट और नॉट? ऐसा तो वॉटर बॉर्न है। ओके, सो माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज बैक्टीरिया, सॉरी वायरस, मे बी वॉटर बॉर्न और मे बी ब्लड ओरिजिन का। सेम ईयर क्या कर सकते हैं आप लोग उसको यूज ऑफ, अभी इसके लिए क्या करेंगे आप, ये पूरा डिजीज को प्रिवेंट करने के लिए सेम प्रिवेंटिव मेजर्स विल बी देयर। किसके लिए? हेपेटाइटिस को आपको अगर प्रिवेंट, हेपेटाइटिस इज व्हाट यू, अब वो क्या बोलते हैं, जॉन्डिस, ठीक है, कावीड, सो बहुत सारे उसको नाम। देन और एक छोटा कैटेगरी देखेंगे जो नाम जिसका क्या है, मलेरिया। मलेरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज अ प्रोटोजोअन, वी हैव अ अमीबॉइड डिसेंट्री, वो भी प्रोटोजोअन से होता है। अमीबॉइड डिसेंट्री पता है ना, लूज मोशन, जहां इनकमिंग का मैन आउटगोइंग ज्यादा होता है, प्रोटोजोअन से, वॉटर बॉर्न है। वॉटर बॉर्न है ये? नहीं, ये कैरियर वाला डिजीज है। मैंने अभी जैसे आपको बोला कि एक डिजीज एक पर्सन से दूसरा पर्सन ट्रांसमिट होने के लिए दे नीड सम एजेंसीज, उनको हम लोग बोलते हैं कैरियर फॉर ट्रांसपोर्टेशन, आपका लैंग्वेज में वो ऑटो टमटम है ना, तो वैसा है। तो यहां पे वी नीड अ मॉस्किटो। मलेरिया जो ऑर्गेनिज्म से कॉज होता है प्रोटोजोअन, उसका नाम है प्लास्मोडियम, प्लास्मोडियम वाइवैक्स। इसके तीन चार नाम है, प्लास्मोडियम वाइवैक्स, प्लास्मोडियम फ्लैसिपैरम, प्लास्मोडियम मलेरी, प्लास्मोडियम ओवैली, बहुत सारे हैं, बट अभी एक आपको याद रखना काफी है। सबसे पहले क्या करेंगे आप लोग, मॉस्किटो से हो रहा है तो जो मॉस्किटो के ब्रीडिंग प्लेसेस है वो ब्रीडिंग प्लेसेस को क्या करो आप, बंद करो आप सबसे पहले। दूसरा क्या करेंगे, मॉस्किटो नेट यूज करो। मॉस्किटो नेट यूज करेंगे मतलब मॉस्किटो को नेट में नहीं डालने का, खुद नेट में सोने का, सो दैट मॉस्किटो विल नॉट कम एंड हैव अ बाइट यू, मतलब वो आप पे पार्टी नहीं करेंगे, चांसे मारेंगे। तीसरा क्या कर सकते हैं आप लोग, मॉस्किटो रिपेलेंट क्रीम्स एंड मॉस्किटो रिपेलेंट कोई लिक्विड से तो यूज करो, बराबर एक नहीं है, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। ये हो गए डिजीज विथ रिस्पेक्ट टू ह्यूमंस। बहुत बड़ा लिस्ट है बट जस्ट टू कैटेगराइज कि एक अगर पर्टिकुलर डिजीज रहेगा, आई होप आप लिखने के बाद ही पॉज करने के बाद में इसको रिज्यूम किया रहेगा। नाउ व्हेन वी कंसीडर ये कुछ काइंड ऑफ डिजीज हो गए, नाउ अहेड विल गो टू सी दी एनिमल डिजीजेस, के बाद में अहेड विल सी दी डिजीजेस विच आर बीइंग कॉज्ड इनटू द प्लांट्स। नो डाउट जैसा ह्यूमन आर बीइंग अफेक्टेड बाय द डिजीज, वैसे प्लांट्स आर ऑल्सो एट अ ग्रेट अफेक्ट, एंड दे इनका जो अफेक्ट है दैट इज डायरेक्टली क्रॉप प्रोडक्शन ऑफ अ फार्मर, तो फार्मर के लिए बहुत नुकसान वाला काम है। तो प्लांट में सी द प्लांट डिजीज, ऑलराइट, तो ये प्लांट डिजीज में मोड ऑफ ट्रांसमिशन या माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बाद में इसका मोदी कैसा है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन या मोड ऑफ इन्फेक्शन या ट्रांसमिशन हम बात करेंगे, कौन से मेथड से। टू टू थ्री डिजीज विल ट्राई टू सी। सबसे पहला इज सिट्रस,
सिट्रस कैंकर, जैसा नाम वैसा सिट्रस प्लांट पे आपको ये मिलेगा। आप बहुत बार नींबू देखते हैं सिट्रस, उसके ऊपर यू सी नंबर ऑफ व्हाइट डॉट्स, दैट इज अ सिट्रस कैंकर। तो जैसे जैसे सिट्रस कैंकर अगर ग्रीन पार्ट में आ गया तो वो लेमन का डेवलपमेंट अच्छा होता नहीं है। एयरबॉर्न है एंड ये बैक्टीरिया, सिट्रस कैंकर के लिए देयर इज अ बैक्टीरिया इन्वॉल्वड व्हिच इज एयरबॉर्न। ऐसा वी हैव वन मोर डिजीज, दैट इज रस्ट, रस्ट ऑन व्हीट। जब भी कभी इसके बाद आपको रस्ट आएगा प्लांट से रिलेटेड, रस्ट इज कॉज बाय फंजाई। देयर आर टू वर्ड्स, वन इज रस्ट एंड अनदर वन इज स्मट। तो आप रस्ट को याद रखिए, ये भी एयरबॉर्न है। द रेडिशनेस कम्स ऑन टू द लीफ ऑफ द व्हीट, दैट वी इन मराठी वी कॉल्ड एज एन तांबेरा, रेड कलर्ड लीव्स। देन वी गॉट येलो मोजाइक, मोजाइक इज अलग अलग डिजाइन में आएगा, येलो मोजाइक वेन ऑन ओकारा, ओकारा ऑन भिंडी, ये भिंडी पे आता है। ऑलराइट, तो ये येलो येलो वेन मोजाइक डिजीज ऑफ भिंडी ओकारा, दिस इज बीइंग कॉज्ड बाय माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैटेगरी टू द वायरस। ये मोड ऑफ ट्रांसमिशन ये इंसेक्ट ट्रांसमिटेड है, मीन्स यहां पे ट्रांसमिशन के लिए व्हाट वी नीड इज, क्या चाहिए हम लोगों को ट्रांसमिशन के लिए, इंसेक्ट की जरूरत है। सो एज डू टेक्स प्लेस विद इन द प्लांट्स एनिमल्स, प्लांट्स ऑल्सो शो दीज मेनी टाइप्स ऑफ डिजीजेस अलॉन्ग विद दैट। ये तो हो गया सिर्फ प्लांट में एंड बैक्टीरिया एनिमल में disease causing effects. All right, so here और थोड़ा आगे देखा जाए तो food poisoning नाम का एक बहुत बड़ा aspect है, food poisoning, and this food poisoning is caused by certain bacteria. botulinum नाम का bacteria है, नो डाउट। ये कुछ नाम है कि ऐसे है कि आपका रेगुलर नोट्स, रेगुलर स्कूल नोट्स में या टेक्स्ट बुक में नहीं रहेंगे आपके स्टैंडर्ड के लिए, बट यू मस्ट नो बीइंग एन इंटेलिजेंट वन। सो हियर फूड पॉइजनिंग इज अनदर एस्पेक्ट। नंबर ऑफ टाइम्स यू माइट हैव हर्ड अ न्यूज दैट इन अ विलेज सर्टन से मे बी 10-15 पीपल डाइड ड्यू टू कंजम्पशन ऑफ पॉइजनस अल्कोहल, दारू वारू पी के हाँ लुढ़क गए रहेंगे। क्यों? क्योंकि जब ये अल्कोहल बनता है तो गंदे गंदे कंटेनर में बनता है, वहां पे हाइजीन इज नॉट बीइंग मेंटेन, और जहां पे हाइजीन नहीं है समझने का, बैक्टीरिया का पार्टी इज ऑन। तो विथ रिस्पेक्ट टू दिस वी से कि फूड पॉइजनिंग, नंबर ऑफ टाइम्स इट हैपन्स इन अ मैरिज हॉल और इट हैपन्स इन पर्टिकुलर ऑर्फनेज, जहां पे क्या रहेगा कि बहुत सारे खाना दो दो तीन तीन टाइम बच्चों के लिए, वो बाकी बूढ़ों के लिए, ऐसा जहां पे एक कम्युनिटी में खाना बनता है, कम्युनिटी किचन की हम बात करेंगे, तो वहां पे इफ हाइजीन इज नॉट बीइंग मेंटेन, एक ही बड़ा बगुला दो दिन से उसमें खाना पका रहा है, या मोस्टली शादी में होता है खाना बनाते हैं रात में, दूसरा दिन दोपहर के बाद में खाना खाने को लगता है, एंड बाय दैट टाइम इट इज एन एल्यूमिनियम वेसल एंड यू आर प्रिपेयरिंग फूड विच कंटेन सम बिटर सब्सटेंसेस, so that definitely can generate these poisonous microorganisms, and once you consume this organism they produces poison. Poison here in bracket we try to use the word toxin, so they produces toxin, and once this toxin is being produced what will happen, bas na simple language mein kya hai mrityu, poisonous food khana mrityu hai, barabar nahi hai तो अनहाइजेनिक खाना मृत्यु है, तो आप उसको थोड़ा सा आपके स्टाइल में याद रख सकते हैं। तो दीज आर दी इफेक्ट्स ऑफ अ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, दैट इज व्हाट वी हैड सीन एज फार एज डिजीजेस आर कंसर्न। अलोंग विद द डिजीज माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैन डैमेज क्लोथिंग्स, बहुत दिन तक कपड़े रख दिए आप लोगों ने, मॉइस्चर जमा हुआ समझने का,
कपड़ा खराब, लेदर है भीग गया, बार बार भीगने के बाद में यू विल गेट सम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रोइंग ऑन टू अ लेदर एंड व्हाट विल हैपन कि देयर विल बी अ लॉस टू दिस. सो दीज आर द इफेक्ट्स ऑफ सच अ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. सो इन शॉर्ट, एज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर वेरी फ्रेंडली टू अस, दे आर इक्वली हार्मफुल टू अस. सो इट इज अप टू अस वेदर वी हैव टू हाउ वी हैव टू मेक देम एज अ फ्रेंड एंड कीप अवे एज अ हार्मफुल एजेंट्स. टू स्मॉल टॉपिक्स, वन इज फूड प्रिजर्वेशन एंड अनदर इज हाउ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर यूजफुल इन नाइट्रोजन फिक्सेशन इन प्लांट्स आर बींग लेफ्ट. सो वील हैव दीज टू इन अ नेक्स्ट मॉड्यूल.